तो हेलो गाइस, आज हम लोग बनाने वाले हैं चिकन बिरयानी। तो चलो गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। कढ़ाई गरम हो चुका है दोस्तों, इसमें तेल डालते हैं। तेल गरम हो चुका है दोस्तों, इसमें पहले तेज़पत्ता डालेंगे और लौंग डालेंगे और काली मिर्च डालेंगे और इलायची डालेंगे। उसके बाद दोस्तों जीरा डालेंगे। इसको दोस्तों थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें प्याज डालेंगे। प्याज भून चुका है दोस्तों, इसमें अब अदरक लहसुन और प्याज का पेस्ट डालते हैं। दोस्तों इसमें हम टमाटर डाल के ढककर पकाएंगे। तो मसाला हुआ है कि नहीं देखते हैं दोस्तों। मसाला अच्छे से पक चुका है दोस्तों। इसमें हम मसाले डालेंगे। हल्दी पाउडर, मिर्ची, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर डालते हैं दोस्तों। दोस्तों अब इसमें हम चिकन मसाला पकाएंगे। मसाला पक चुका है दोस्तों। अब इसमें हम चिकन डालेंगे। दोस्तों चिकन को हमने मैरिनेट करके फ्रिज में रखा हुआ था। इसमें इसमें अब दही डाला हुआ है और अदरक लहसुन का पेस्ट, सरसों का तेल डाला हुआ है। अब इसको दोस्तों मसाले में पकाएंगे। इसमें दोस्तों नमक डाल के थोड़ा अच्छे से ढक कर पकाएंगे।
इसमें दोस्तों हम बिरयानी मसाला डालेंगे। चिकन पक चुका है दोस्तों, इसमें थोड़ा पानी डालकर पकाएंगे। अब इसे दोस्तों हम ढकने वाले हैं। हमने दोस्तों चावल को बॉईल करके रख दिया था। अब इसका प्रोसेस रेडी करते हैं दोस्तों। दोस्तों अब इसमें दूध और फूड कलर को मिला के डालेंगे। अब इसमें दोस्तों देसी घी डाल रहे हैं। दोस्तों अब इसमें भुना हुआ प्याज डालेंगे। और इसमें काजू डाल के इसको 5 मिनट तक पकाएंगे। बिरयानी बन के रेडी हो चुका है दोस्तों। चलो इसे हम टेस्ट करते हैं। खुशबू बहुत ही अच्छा आ रहा है दोस्तों। चलो अब इसे खा के देखते हैं। मेरी मम्मी ने बनाया है दोस्तों। बहुत ही अच्छा बना है दोस्तों। आप भी घर पे ट्राई करना बनाने का। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। हमारे चैनल को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो बाय।